Hello student, welcome to the online classes. My name is Minkal Verma and आज अपन क्या पढ़ेंगे? आज अपन डिस्कस करेंगे साउंड ऑफ CH means च, SH श, TH त और CK क। किस साउंड के बारे में पढ़ेंगे अपन? आज पढ़ेंगे च, श, त और क साउंड के बारे में पढ़ेंगे आज अपन। आपने बहुत सारे इंग्लिश में वर्ड्स पढ़े होंगे, उनके पीछे आपने देखा होगा किसी के पीछे आता है साउंड च, श, त और किसी के पीछे आता है क। तो आज अपन उन साउंड के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो बच्चों आप भी क्या करो, आप भी अपनी इंग्लिश की जो बुक है, कौन सी, फ्रिस्टा बुक, उसे निकाल दो, क्योंकि आज अपन पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर 8। क्या पढ़ेंगे स्टूडेंट्स? आज अपन पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 8। सो गाइस अपन इसे पढ़ते हैं। साउंड ऑफ च, CH। पहले अपन पढ़ेंगे साउंड ऑफ च। अब देखो यहाँ पर कुछ एग्जांपल्स दे रखे हैं जिनके अंदर क्या है, च साउंड के कुछ वर्ड्स है। जैसे कि यहाँ पे देखो किसकी स्पेलिंग दे रखी है, चाइल्ड, च, तो आगे क्या है, CH लगा हुआ है। आगे क्या लगा हुआ है, CH। CH का मतलब क्या होता है, च। तो यहाँ पर कैसा साउंड आ रहा है, चाइल्ड, च। आगे क्या आ रहा है, च, चाइल्ड। चाइल्ड मीन्स बच्चा। अब आगे देखिए, लंच, पीछे आया है CH, क्या बन गया, च, लंच। चेन, आगे क्या है, च, चेन। आगे है चेयर, के अंदर क्या है, आगे च, चेयर। तो ये कौन सा साउंड है, साउंड ऑफ च। चाइल्ड, लंच, चेन, चेयर। ये कौन सा साउंड है स्टूडेंट्स, ये है च साउंड। तो हमने यहाँ पर किसके बारे में पढ़ा, सबसे पहले अपन पढ़ रहे हैं च साउंड के बारे में। और यहाँ पर क्या दे रखे हैं, 4 एग्जांपल्स दे रखे हैं। एक एग्जांपल दे रखा है चाइल्ड का, दूसरा एग्जांपल दे रखा है लंच का, और तीसरा एग्जांपल दे रखा है चेन का, और चौथा एग्जांपल है जो कि दे रखा है चेयर का। इन सब में कौन सा साउंड सुनाई दे रहा है आपको, चेयर, च। इन सब में आपको च का साउंड सुनाई दे रखा है। जैसे कि जो चाइल्ड, चेन और चेयर है, इनकी आगे च लगा है, और च कभी कभी क्या पीछे भी लगता है। जैसे कि यहाँ पर लंच दे रखा है, तो लंच के पीछे क्या लगा है, CH। तो कभी कभार ये आगे भी लगता है और किसी किसी स्पेलिंग में ये पीछे भी लगता है। और अपन आगे बढ़ रहे हैं, अब अपन आगे पढ़ रहे हैं साउंड ऑफ श, CH के बाद में अपन CH के बाद में अपन पढ़ेंगे SH, साउंड ऑफ श। अब देखो यहाँ पर स्पेलिंग दे रखी है फिश। जैसे कि आपने देखा था ऊपर वाले में कि CH कभी कभार आगे भी लगता है और कभी कभार पीछे भी लगता है। कुछ वर्ड्स जैसे कि चेन, चेयर, चाइल्ड में CH जो च है जो कि आगे लगा था। और जो लास्ट बीच वाला एग्जाम्पल है उसमें क्या, लंच, आपने पढ़ा होगा लंच। लंच में क्या CH कहाँ लग रहा है, पीछे की साइड। यहाँ पर दिख रहा होगा पीछे की साइड लग रखा है। वैसे ही जो साउंड ऑफ श, क और त है, ये आगे भी लगता है और किसी किसी स्पेलिंग में ये पीछे भी आते हैं। जैसे कि यहाँ पर फिश में कहाँ आए हैं, ये पीछे की साइड। कहाँ आया है श, पीछे की साइड, FISH, फिश। क्या है पीछे, पीछे आपको साउंड सुनाई दे रखा होगा त। आइए देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल दे रखा है एक, कौन सा एग्जाम्पल है ये, एग्जाम्पल है शिप। आगे क्या है, श, शिप, श, शूज, श, शिप। वापस से पढ़ते हैं अपन, फिश, शिप, शूज, शिप। ओके, फिर से देख लो एक बार, इनके आगे क्या लगा है, श, और किसी किसी स्पेलिंग में श पीछे भी लगता है। तो बच्चों अपन कौन सा साउंड पढ़ रहे हैं अभी, श। कौन सा साउंड है बच्चों, श। ऊपर हमने पढ़ा च साउंड और नीचे अपन पढ़ रहे हैं श साउंड। अब आगे देखिए, आगे कौन सा साउंड है, साउंड ऑफ थ। यहाँ पर देखो इसमें कौन सा साउंड सुनाई देगा आपको, इसमें आपको थ सुनाई देगा। जैसे कि यहाँ पर 3 एग्जांपल्स दे रखे हैं, थम,
जिसके आगे क्या लग रखा है, टी एच, और आगे दे रखा है थ्री, जिसके आगे कौन सा लग रखा है, आगे लग रखा है टी एच, बन गया थ्री। और यहाँ पर दे रखा है थ्रेड, थ्रेड के अंदर भी आगे क्या लग रखा है, आगे लग रखा है टी एच। तो ये साउंड कौन सा निकल रहा है, इसमें से थ साउंड निकल रहा है। जैसे कि आप पढ़ो थम थ्री थ्रेड, थम थ्री थ्रेड, तो इसमें कौन सा साउंड था, इसमें था थ साउंड। आगे देखा था आपने, अपन ने पढ़ा था च साउंड, अपन ने पढ़ा स साउंड, अपन ने पढ़ा थ साउंड। अब लास्ट जो साउंड है वो कौन सा है, साउंड ऑफ श, साउंड ऑफ क। कौन सा साउंड है ये, क। इसके अंदर सी और सी और के को जब साथ में पढ़ोगे तो आपको साउंड सुनाई देगा क। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल्स में दे रखे हैं, यहाँ पर कितने एग्जांपल्स दे रखे हैं, यहाँ पर दे रखे हैं 4 एग्जांपल। फर्स्ट एग्जांपल क्या है, फर्स्ट एग्जांपल है डक का, डक DUCK, पीछे आ रहा है सी और के का मतलब कौन सा साउंड, क साउंड। आगे देखो यहाँ पर एक और एग्जांपल दे रखा है, सेकंड एग्जांपल है लॉक का, LOCK, पीछे क्या है सी और के, कौन सा साउंड सुनाई दे रखा है, इसमें क का साउंड। आगे थर्ड एग्जांपल है जो कि दे रखा है COCK, कॉक, कॉक में कौन सा साउंड है, कॉक में है क साउंड। और जो फोर्थ एग्जांपल है वो दे रखा है किसका, फोर्थ एग्जांपल दे रखा है फ्रॉग का। देखो आप स्पेलिंग पढ़ो, FROCK, सी और के, कौन सा साउंड है ये, क साउंड। सो आज स्टूडेंट्स, आज अपन ने पढ़ा गाइस, आज अपन ने पढ़ा च, श, थ और क साउंड। आप इसे बार बार रिवाइज करिए, इसे अच्छे से रीड करिए, इसे लर्न करिए, इसे समझिए, इस वीडियो को बार बार देखिए। और सॉरी स्टूडेंट्स, आगे ये कुछ एक्सरसाइज दे रखी है जो कि आज ही अपन कंप्लीट कर लेते हैं इसी सेशन में। सो ये क्या दे रखे हैं, ऊपर आपको दे रखा है क्वेश्चन, देखो प्रैक्टिस टाइम में, सी द पिक्चर्स एंड राइट। इनमें क्या करना है आपको, ये दे रखे हैं च, श, थ और क साउंड के जो ऊपर आपको एग्जांपल्स दे रखे हैं, उन्हें क्या करना है, उन्हें आपको इनमें फिल करना है। जो कि ब्लैंक्स दे रखी है, इन्हें आपको इनमें फिल करना है। ये इन साउंड के साथ इन साउंड के साथ ये वर्ड्स बनेंगे, और इनकी जो ड्राइंग दे रखी है वो उनके ऊपर ही दे रखी है। जैसे कि यहाँ पर थम है, थम के आगे क्या लगता है स्टूडेंट, थम के आगे लगता है TH, बन गया थम। तो अपन ने यहाँ पर क्या यूज किया, अपन ने यहाँ पर यूज किया TH। अब दे रखा है यहाँ पर क्या, ट्रक, ट्रक के पीछे क्या लगता है, CK, TRUCK, ट्रक। आगे दे रखा है क्या, थ्रेड दे रखा है ऊपर, तो थ्रेड की स्पेलिंग कहाँ से स्टार्ट होती है, TH से। यहाँ पर कौन सा साउंड आया है, यहाँ पर थ साउंड आया है। यहाँ पर दे रखा है एक लॉक, लॉक की स्पेलिंग में क्या आता है, पीछे CK, LOCK, लॉक। अब यहाँ पर दे रखी है किसकी ड्राइंग, यहाँ पर दे रखी है पिक शूज की, तो यहाँ पर क्या लगेगा, S और H, बन गया शूज, श। अब अपन आगे देखते हैं, आगे क्या दे रखा है अपन को, आगे दे रखा है चेन। इसके आगे क्या, देखो बच्चों, आगे दे रखा है चेन, तो यहाँ पर क्या, और एक फ्रॉक की दे रखी है और एक लंच की। ये है आपका होमवर्क, इन तीनों को आप कंप्लीट करोगे, ये आपका होमवर्क है, आपको ये करना है, आप इसे करिए। श, क, थ और च साउंड को आप अच्छे से पढ़े, इस वीडियो को बार बार देखिए, इसे रिपीट करिए जब तक आप अच्छे से समझ नहीं जाते। तब तक के लिए स्टूडेंट्स, थैंक यू।